here and you are watching your favorite channel NK Edukia. बच्चों, आज की इस वीडियो में हम करेंगे, you know what, exercise 5.3 का introduction, short introduction. बहुत ही short introduction हम exercise 5.3 का करेंगे इस वीडियो में. वो introduction actually कुछ नहीं है, simple हमें जानने हैं, you know what, what is going to be asked in exercise 5.3. Okay, उससे related हम कुछ topics, कुछ terms को जानेंगे. Okay, just look here, you know, इस arithmetic progression में हमें क्या करने हैं. Okay, exercise 5.3 में we have to learn sum of first n terms of an AP. Sum of first n terms of an AP. किसी भी AP के कुछ जो terms होते हैं, given n terms होते हैं, अगर हमें उसका sum निकालना हो, योग निकालना हो, तो हम कैसे निकालेंगे? How will you find the sum of the given n terms of an AP? Just look here. Suppose that there is an AP having 1, 3, 5, 7, 9. ये 5 terms है. AP के 5 terms given है. Right? And we have to find what? Sum of the first 5 terms of an AP. ये इस AP के 5 terms हमें अगर 5 terms अगर हमें sum निकालना है, तो हम कैसे निकालेंगे? बहुत सिंपल है. हम सिंपली 3 plus 1, 4. 4 plus 5, 9. 9 and 18. 18 plus 7, 25. इस तरह से ऐड कर सकते हैं. Right? But ये तो सिंपल टर्म्स है, इसीलिए आप ऐड कर सकते हो. बट इफ इट इज आस्किंग अबाउट 20 टर्म्स, अगर 20 टर्म्स के अगर सम निकालने हो, 50 टर्म्स के सम निकालने हो, 44 टर्म्स के सम निकालने हो, देन दैट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट. उसे हम कितने ऐड करेंगे? 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 7 प्लस 9 प्लस 11 प्लस 13 प्लस 15. इट्स बिकम्स वेरी डिफिकल्ट. ओके, उसके लिए यू नो टू फॉर्म फॉर दैट टू फाइंड द सम ऑफ द गिवन फर्स्ट एन टर्म्स ऑफ एन एपी वी हैव अ फॉर्मूला. हमारे पास किसी भी n terms of an AP के sum को निकालने के लिए एक formula है. That is, you know what? Sn equals to what? Sum of n terms of an AP. किसी भी AP के given terms, starting के जो given terms हैं, उसे अगर हमें sum निकालने हो, तो there is a formula. That is n by 2 into 2a plus n minus 1 into d. ये formula है. Sn equals to a by 2 into 2a plus a minus 1 into d. How to do? कैसे फाइंड आउट करें? Suppose that this is AP, ये given AP है, हमें इसी का सम निकालना है. We know that 25 होगा, हम सिंपली ऐड कर सकते हैं. ये इजी है, इट्स ही. That's why. But इस फॉर्मूला के थ्रू हम कैसे करें? Just look here. A1 equals to what? 1. A2 equals to what? 3. Then d will be common difference, A2 minus A1. 3 minus 1 equals to 2. Now we have to find the sum of this AP, given AP. So, we will do Sn equals to sum of 5. N kitne, number of terms kitne hai? Number of terms, 5. Starting the first 5 N terms ke AP nikalne hai. Sum nikalne. First N terms, AP ke first 5 terms ke sum nikalne hai. Uske liye we have here sum of 5 term. So, S 5 kar sakte hai. S 5. Equals to n by 2. N की वैल्यू कितनी है? Number of terms कितने हैं? 5. So 5 by 2 into 2a plus 2a. 2 into a. What is a? 1. Plus a minus 1. N कितनी है? 5. So 5 minus 1 into d. What is d? D की वैल्यू कितनी है? 2. And this bracket close. Now 5 by 2. 2 into n by 2 into 2a, so 2 1 ja 2 plus n 5 minus 1 4, 4 2 ja 8. Now next step, 5 by 2 into 4 2 ja 8, 8 plus 2 10, 2 5 ja 10, 5 into 5 25, 5 into 5 25. It means what? Sn, sum of 5 terms of given AP is 25. Understood? Easy है. और वैसे भी हम कर सकते हैं 3, 1, 4, 4, 5, 9, 9 and 18, 18 plus 7, 25. You know, this is very important to know why. क्यों? If it is asked, अगर हमारे पास बहुत सारे number of terms, अगर 5, 100, 20, 50, 60, इतने terms के अगर हमें sum निकालने हैं, then that becomes very difficult. हम उसे simply इस तरह से add नहीं कर सकते. For that, we have a formula. उसके लिए हमारे पास formula है. And by using this formula, we can find the sum of the given first n terms of any AP. Okay? ये तो हो गया. And you know what? Other than this, इसके अलावा भी हमारे पास कुछ और formulas है to find the sum of given terms.
फॉर एग्जाम्पल ये हो गया फिर है किसके लिए अनदर फॉर्मूला यू नो हियर जस्ट लेट मी इंट्रोड्यूस यू एन स्टैंड फॉर व्हाट नंबर ऑफ टर्म्स नंबर ऑफ टर्म्स होता है एन स्टैंड फॉर नंबर ऑफ टर्म्स डी आपको बताइए है डी स्टैंड फॉर कॉमन डिफरेंस एक और वी हैव अनदर फॉर्मूला फॉर फाइंडिंग सम दैट इज एन बाय टू इंटू ए प्लस ए एन ए एन वन एन इज ऑल्सो कॉल्ड एन इज इक्वल टू एन एंड दीज स्टैंड फॉर लास्ट टर्म इसका मतलब क्या होता है लास्ट टर्म अगर किसी एपी के लास्ट टर्म गिवेन हो तो हम इस फॉर्मूला को यूज कर फाइंड कर सकते हैं और भी हम इस तरह से कर सकते हैं अदर हिस्ट्री में भी रिटर्न कर सकते हैं ऐसा ही इक्वल टू व्हाट एन बाय टू इंटू ए प्लस एन एन को हम एल भी रिटर्न कर सकते हैं सो यू कैन राइट डाउन लाइक दिस एसएन इक्वल टू एन बाय टू इंटू ए प्लस एन और एसएन इक्वल टू एन बाय टू इंटू ए प्लस एन एन और एल बोथ आर सेम दिस स्टैंड्स फॉर लास्ट टर्म अगर किसी एपी के लास्ट टर्म गिवेन है ओके एंड वी हैव टू फाइंड द सम ऑफ दैट गिवन टर्म ओके लास्ट टर्म गिवेन है और उस एपी के हमें अगर सम निकालनी है तो हाउ विल यू फाइंड द सम ऑफ दैट एपी लेट्स अंडरस्टैंड थ्रू एन एग्जांपल नाउ लेट्स अंडरस्टैंड थ्रू एन एग्जांपल ओके वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड दिस वन सम ऑफ इफ यू हैव टू फाइंड द सम ऑफ एनी टर्म्स ऑफ एन एपी इफ द लास्ट टर्म इज गिवेन अगर किसी एपी के लास्ट टर्म गिवेन है तो हमें उस एपी के सम निकालने हैं राइट And we have a formula that is n by 2 into a plus n. अब हम इस formula को through करके देखते हैं. L को हम n में कर सकते हैं like this. Sn equals to n by 2 into a plus a n. Matter same है. L is equal to n. Right? So just look here. Find the sum of all multiple of 7 lying between 500 and 900. Okay? You know, वे 7 के सारे multiples के सम निकालने हैं जो 500 और 900 के बीच में lie करते हैं. तो लेट द मल्टीपल ऑफ सेवन मल्टीपल्स ऑफ सेवन मान लेते हैं मल्टीपल्स ऑफ सेवन लाइन बिटवीन 700 लाइन बिटवीन 500 एंड 900 500 एंड 900 फॉर एग्जाम्पल जस्ट लुक हियर 504 है एक मल्टीपल गेस 7 से मल्टीप्लाई है 49 एंड हाँ 40 504 इज मल्टीपल ऑफ 7 एंड 7 और इसमें ऐड करेंगे देन 511 और 7 ऐड करेंगे देन व्हाट विल कम 580 एंड द लास्ट वन इज 896 मीन्स 500 और 900 के बीच में आने वाले ये एक ये टर्म्स है ओके जो 7 से मल्टीपल्स है नाउ वी कैन राइट डाउन हियर a1 इक्वल्स टू व्हाट 504 एंड a2 इक्वल्स टू व्हाट 511 सो वी विल फाइंड आउट d कॉमन डिफरेंस 511 में से 504 माइनस करेंगे ऑब्वियसली क्या आएगा 7 ऑब्वियसली 7 है 7 का मल्टीपल सो 7 ओके नाउ We will use this formula. And number of terms कितने हैं? Number of terms कितने हैं? It's not given. Number of terms given नहीं है. N is not given. अगर N नहीं given है, तो हमें एक और formula apply करना होगा. That is N equals to what? A plus N minus 1 into D. Because we don't know कितने number of terms, कितने वो number हैं जो 500 और 900 के बीच में lie करते हैं और 7 से multiple भी हैं. So, n minus 1 into d, we will do first of all, ये formula के through हम n की values निकालेंगे. So, a क्या है? What is a? 504 plus n कितनी है? Number of terms, we don't know, ये भी हमें find out करने हैं. n given है, last term given है. n is what? n is 896, last term कितनी है? 896. So, we will write down here 896. n minus 1 into d. What is d? d 7. So, you know what? 504, 896 में से 504 को subtract करेंगे. 6 minus 4, 2, 9 and 8 minus 5, 3. 392 equals to 7 into n minus 1. मान लेते हैं. n minus 1 into 7 और 7 into n minus 1 matter is same. So, we will do here. Therefore, we will write down here
n minus 1 equals to what? 392 को 7 से डिवाइड करेंगे. 392 divided by 7. Okay? Then 7 4 जा 28, 7 6 जा 42, 7 5 जा 35, 7 6 जा 42. क्या आया? 56. n minus 1 equals to 56. So n equals to what? 56 plus 1. 1 को ये साथ लेकर जाएंगे 57. n की वैल्यू वी हैव पुट. नाउ अब हमें निकालने हैं समेशन. sn सब निकालने हैं. नंबर ऑफ टर्म्स हमें पता चल गया 57 है. अब हमें ये जो गिवन है नंबर ऑफ टर्म्स 57 है और ये 7 से मल्टीपल है सारे टर्म्स. ओके और 896 तक है ये. लास्ट टर्म 896 है. वी हैव टू फाइंड द सम ऑफ ऑल द टर्म्स व्हिच लाई बिटवीन 504 एंड 809 मींस 500 और 900 के बीच में वो सारे नंबर जो 7 से मल्टीपल है. ओके उनका सम क्या होगा? Then we will have this formula. हम ये formula apply करेंगे. sn equals to what? n by 2 into a plus an. So sn equals to what? What is the value of n? n की value कितनी है? 9. So 57 by 2 into a की value कितनी है? a is 504 plus an last term की value कितनी है? 896. 504 और 896 को ऐड करेंगे क्या आएगा? 57 by 2 into 504, 896 को ऐड करेंगे 1400. Not 2 7 जा 14, 700. Right? और 57 को 700 से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा? 7 7 जा 49, 7 5 जा 35, 35 and 4, 39 and 20. Means 39,900 is our answer. sn sum kitna aayega? 39,900. Sum will be 39,900. Okay? So by using this formula, bachcho, is formula ke through hum agar last term given hai, to kisi bhi APs ke end terms ke sum hum forward kar sakte hain. Understood? Samajh mein aaya? Clear? No any problem? Concept bahut clear hai? So we will meet you in my next video with next exercise, that is exercise 5.3. Till then, stay tuned and be practicing.